गाइस आज हूँ हावड़ा रेलवे स्टेशन और ट्रेन छूटने वाली है। मैं अभी भी प्लेटफॉर्म तक नहीं पहुंचा। ये मेरी ट्रेन नहीं है, मैं गलत ट्रेन में कैसे चढ़ गया यार। सच बोलूं तो ये सब थकान की वजह से हो रहा है। इतने प्लेटफॉर्म हैं, मेरा वाला है कहाँ? मैं तो घूम घूम के थक गया। कोई मदद करो यार। ये बैग इतना भारी क्यों है? मैंने इसमें रखा क्या था? भाई सच में व्लॉगिंग मेहनत भरा काम होता है। आखिरकार सीट मिल गई गाइस। अब कहीं नहीं जा रहा, यहीं बैठा रहूंगा। लाइक सब्सक्राइब कर दो यार।